has come to this platform teaches now from English to Hindi. Titus will translate from English to Hindi. Thank you, sir. Thank you. Thank you, Pastor, for that welcome. It is my privilege to be with all of you, dear people of God, and people from all over who are joining together to study scripture. And today we are going to have maybe what we can say a Google overview of 2 Corinthians. All right. Now, the way I intend to do this is that we will begin with two short videos. And these videos are from the Bible Project. After you have seen them, you will see how useful they are. If you are not familiar with them, make a note of it, Bible Project videos. On every book of the Bible, there are some very beautiful videos. So we are going to look at that. First, it is a 8-minute video in English for 2 Corinthians. And then we will have Hindi, the same thing in Hindi also will be played after that. So let us together listen to the video. The media people are going to play it for us. Thank you very much. मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ इस मौके के लिए और इस परिचय के लिए जो सुंदर तरीके से परमेश्वर के दास आपने दी है और मैं इस भाग्य को इस मौके को सौभाग्य अपना समझता हूँ और अभी हम दो वीडियोस को देखेंगे और दो Paul's second letter to the Corinthians. Even though it's called second or Paul started this Jesus community in Corinth some time ago on one of his missionary journeys. You can read the story in the book of Acts, chapter 18. And after moving on, Paul got a report that things were not going well there. So he wrote the letter that we call 1 Corinthians to correct these problems, and it appears that many in the church rejected Paul's teaching in that letter and rebelled against his authority. And so we learn in this letter that Paul had followed up in person with what he calls the painful visit, and after that he sent a letter which he says was written with anguish and tears. And so after all these measures, most, but not all, of the Corinthians realized their arrogance, and they apologized to Paul. They wanted to reconcile. And so Paul wrote this letter to assure them of his love and commitment. The letter's been designed with three main sections, each addressing a distinct topic. So Paul first finalizes his reconciliation with the Corinthians. Then in chapters 8 and 9, he addresses the topic of forgotten generosity. And in the final chapters, Paul challenges the remaining Corinthians who still reject him. Let's dive in. You'll see how it all works. So Paul opens up by thanking the God of all mercy and comfort, who brought peace and encouragement to him and the Corinthians during this time of division and dispute. He acknowledges that things have been tense since this painful visit, and he makes clear he's forgiven them. He wants an open and honest relationship. But why had they rejected Paul in the first place? Well, we discover later in this letter that the Corinthians had disregarded Paul as a leader. He was poor, he earned a meager living through manual labor, he was under constant persecution and suffering, he was often homeless, and to top it off, he wasn't a very impressive public speaker. And so once the Corinthians were exposed to other, more wealthy, impressive Christian leaders, they started to think less of Paul. They were actually ashamed of him. So Paul responds first by showing that their elevation of these leaders simply because of their wealth and eloquence is a betrayal of Jesus. It shows a totally distorted value system. True Christian leadership, Paul says, is not about status or self-promotion. Paul depicts himself and the other apostles as captive slaves to King Jesus, who's leading them on a procession of triumph. Paul's job isn't to be impressive, but rather to point people to the one who is. Jesus.
He then alludes to a recent demand of the Corinthians that he provide some letters of recommendation to prove his authority and credentials. And this is ridiculous to Paul. Their church wouldn't even exist if he hadn't started it. And so he says they are his proof of genuine leadership. They are his letter of recommendation. He cleverly quotes from the prophets Jeremiah and Ezekiel, saying that God's Spirit has written his letter of recommendation on their hearts as his new covenant people. The Corinthians shouldn't need any more proof than that. Now, the mention of the new covenant, it leads Paul into a long comparison between the old covenant between God and Israel that was mediated by Moses and the new covenant between God and the Corinthians mediated by Jesus and the Spirit. The old covenant made at Mount Sinai, it was truly glorious. It made Moses himself shine with God's glory, but that glory eventually faded, not to mention the fact that the laws of that covenant were ineffective at truly transforming Israel. But the new covenant, by comparison, is even more glorious because the resurrected Jesus is the very glory of God and he lives on forever. And it's his Spirit that's now transforming people to become more faithful, just like Jesus himself. Now, this all sounds amazing. I mean, who doesn't want to share in God's own glory? But Paul goes on to show how the paradox of the cross turns upside down the Corinthians' ideas of glory and success. After all, Jesus' glorious exaltation as king took place through his suffering, execution, and death. On the cross, Jesus revealed God's salvation. He died for the sins of the world to reconcile people to God. But the cross does even more. It reveals God's character. He's a being of utter self-giving, suffering love that seeks the well-being of others. The cross also reveals a new cruciform way of life. And Paul's goal is that his life and ministry imitates the cross. So although his apostolic career, it's been marked by humility, suffering, by poverty, it was all to serve the Corinthians. And so when they disapprove of Paul's poverty and suffering, they disapprove of Jesus too. Paul's way of life and leadership is actually the proof that he authentically represents the crucified and risen Jesus. Paul really wants to reconcile with the Corinthians, but he won't let things lie until they've been transformed and embrace this upside-down paradox of the cross. After this passionate appeal, Paul moves on to address the topic of forgotten generosity. So the Jewish Christians back in Jerusalem, they had fallen into poverty due to a famine. And Paul was raising money among the new churches that he started, full of mostly non-Jews. They would all send a relief gift as a symbol of their unity in the Messiah Jesus. And so many of his churches, they were thrilled to give. But the Corinthians, in the midst of all this conflict with Paul, hadn't saved up for the gift. And for Paul, this isn't just about money. It's another sign that the Corinthians have not been transformed by the gospel about Jesus, which, at its heart, is a story of generosity. Paul says, "You know the generous grace of our Lord Jesus the Messiah, that even though he was rich, for your sake he became poor, so that through his poverty you might become rich." He's telling the story of the gospel through financial metaphors. Jesus gave up his glorious honor, or wealth, and he lowered himself to die like a poor slave, so that other people who are impoverished through sin and death can be exalted and become wealthy through the riches of God's grace. To be a Christian is to let this story sink deep into your mind and heart, letting it transform you into someone who's more generous, more willing to share your life and resources to help others. In the final section of the letter, Paul focuses on the main source of his conflict with the Corinthians, that group of impressive leaders that he sarcastically calls super apostles. So they came to Corinth, promoting themselves and bad-mouthing Paul as a poor, unsuccessful leader. And at the risk of sounding self-promoting, Paul says, "Do these guys really want to compare credentials?" He can totally take them on. Are they Jewish Bible experts? Well, so is Paul. He was a Pharisee, for goodness sakes. He has the whole Bible memorized. Do they want to brag about their superior knowledge of Jesus? Paul has actually seen and hung out with the risen Jesus. He's actually had visions of Jesus' heavenly throne room. But more importantly, Paul has given his entire life to the mission of Jesus. He's sacrificed comfort and stability, and he never asked the Corinthians for money. Unlike the super apostles who charged a lot, Paul earned his own living.
But Paul says he refuses to brag about these accomplishments because these aren't the things that really matter as a Christian. Instead, what he'll brag about is how flawed and how weak he is, because it's in those inadequacies that he discovers the love and mercy of Jesus. Or as Jesus once told Paul, "My grace is sufficient for you. My power is made perfect through weakness." Paul concludes the letter with a sober warning to the Corinthians. They need to check themselves. Their contempt for Paul, his way of life, their love for these super apostles, it all shows that they don't grasp who Jesus is on a fundamental level. They're not living like transformed followers of Jesus, and so he invites them once again to humble themselves before the love of Jesus. 2 Corinthians gives us a really unique window into the life of Paul and the paradox set before us by the cross of Jesus. The cross challenges our values, our ways of seeing the world. We value success, education, wealth, but God values humility and weakness because his love and power were made known through the suffering, death, and the resurrection of Jesus. The cross also unleashes the transforming power and presence of the Spirit to empower Jesus' followers to take up his cruciform way of life and make it their own. And that's what 2 Corinthians is all about. कोरिन्थियों के नाम पौलुस का दूसरा पत्र, भले इसे हमारी बाइबल में दूसरा या दो कोरिन्थियों कहा जाता है, लेकिन इस पत्र में ऐसे कई संकेत हैं जो बताते हैं कि ये प्राचीन कोरिन्थियों की कलीसिया को दूसरी बार लिखा हुआ पत्र नहीं है। पौलुस ने कुछ समय पहले अपनी मिशनरी यात्राओं के दौरान कोरिन्थ में इस यीशु समुदाय का आरंभ किया था। आप ये कहानी प्रेरितों के काम की पुस्तक के अध्याय 18 में पढ़ सकते हैं। वहां से जाने के बाद पौलुस उसको समाचार मिलता है कि वहाँ कुछ ठीक नहीं चल रहा है, इसलिए उसने उन सब समस्याओं को ठीक करने के लिए पहला कुरंथियो नामक पत्र लिखा, और ऐसा जान पड़ता है कि कलीसिया में कई लोगों ने उस पत्र में लिखी पौलुस की शिक्षाओं को खारिज कर उसके अधिकार के खिलाफ विरोध किया, और इसलिए हम इस पत्र से सीखते हैं कि पौलुस ने व्यक्तिगत रूप से इस विषय में जांच की, जिसे वो दुखदायी मुलाकात बताता है, और उसके बाद उसने एक पत्र भेजा जिसे वो कहता है कि उसने ये बड़ी वेदना और आंसुओं के साथ लिखा है, और इसलिए इन सभी उपायों के बाद ज्यादातर कुरिंथ के लोगों को अपने अहंकार का एहसास हुआ और उन्होंने पौलुस से क्षमा मांगी। वो समाधान करना चाहते थे, इसलिए पौलुस ने अपने प्रेम और वचनबद्धता का विश्वास दिलाने के लिए ये पत्र लिखा था। इस पत्र की रचना 3 मुख्य खंडों में हुई है। प्रत्येक खंड एक विशेष विषय को दर्शाता है, इसलिए पौलुस पहले कुरंथियों से मेल मिलाप करता है। फिर अध्याय 8 और 9 में वो भुला दी गई उदारता के बारे में चर्चा करता है, और अंतिम अध्यायों में पौलुस ने शेष कुरंथियों को चुनौती दी जो अब भी उसे अस्वीकार करते हैं। आइए हम गहराई में जाकर देखें कि ये सब कैसे होता है। पौलुस प्रारंभ में दयालु और करुणामय परमेश्वर का धन्यवाद करता है, जिन्होंने उसे तथा कुरंथियों को विभाजन और विवाद के समय शांति और प्रोत्साहन दिया। वो स्वीकार करता है कि उसकी दुखदायी मुलाकात के बाद चीजें तनावपूर्ण रही है, और वो स्पष्ट करता है कि उसने उन्हें क्षमा कर दिया, और वो एक ईमानदार और पारदर्शी संबंध चाहता है। लेकिन उन्होंने पौलुस को पहली बार अस्वीकार क्यों किया था? बाद में हम इस पत्र में देखते हैं कि कुरंथियों ने पौलुस को एक अगुए के रूप में स्वीकार नहीं किया था। वो गरीब था और कड़ी मेहनत से अपनी जीविका चलाता था। वो लगातार अत्याचार और दुख सह रहा था। उसे अक्सर बेघर होना पड़ा। ऊपर से वो ज्यादा प्रभावशाली वक्ता भी नहीं था, इसलिए जब कुरंथियों का सामना अमीर प्रभावशाली मसीहियों अगुओं से हुआ तो उन्होंने पौलुस के बारे में सोचना कम कर दिया। उन्हें वास्तव में उससे शर्म आने लगी। पौलुस पहले ये कहता है कि वो इन अगुओं को केवल उनकी दौलत और बोलने की चतुराई के कारण ऊंचा उठा रहे हैं, जो यीशु के साथ विश्वासघात है। ये पूरी तरह से एक विकृत सामाजिक प्रणाली को दिखाता है। पौलुस कहता है कि सच्ची मसीही अगुवाई स्वयं की प्रतिष्ठा या स्थिति के विषय में नहीं है। पौलुस अपने
और अन्य प्रेरितों के विषय में कहता है कि वो यीशु के बंदी दास है जो जय के उत्सव में उनकी अगुवाई करते हैं। पौलुस का काम प्रभावशाली बनना नहीं था बल्कि लोगों को यीशु की ओर लाना था। उसके बाद वो कुरिन्थियों की नई मांग की ओर संकेत करता है कि वो सिफारिश के कुछ पत्रों को उपलब्ध कराए जिससे उसके अधिकार और विश्वसनीयता प्रमाणित हो, और ये पौलुस के लिए हास्यास्पद बात थी। उसने यदि कलीसिया प्रारंभ ना की होती तो उसका अस्तित्व ही ना होता, इसलिए वो कहता है कि वो ही उसकी सच्ची अगुवाई के प्रमाण और सिफारिश की पत्रियां हैं। वो दृढ़ता से यिर्माहा और यह जकेल के भविष्यद्वक्ताओं की बातों को ये कहते हुए रखता है कि परमेश्वर की आत्मा ने सिफारिश का पत्र उनके हृदयों पर अपनी नई वाचा के लोगों के होने के नाते लिख दिया है। कुरिन्थियों को इससे अधिक किसी प्रमाण की आवश्यकता नहीं है। अब नई वाचा का जिक्र। ये पौलुस को पुरानी वाचा नई वाचा की लंबी तुलना में ले जाता है। पुरानी वाचा परमेश्वर और इसराइल के बीच थी और मूसा ने उसकी मध्यस्था की थी, और नई वाचा परमेश्वर और कुरिन्थियों के बीच हुई थी जिसकी यीशु ने मध्यस्था की थी। पुरानी वाचा सियोन पर्वत से बांधी गई जो सच में महिमामय थी, जिसने स्वयं मूसा को परमेश्वर की महिमा से प्रकाशित कर दिया, परंतु वो महिमा धीरे धीरे मिटती चली गई। इस सच्चाई को ना भूले कि उस वाचा की व्यवस्था वास्तव में इसराइल को परिवर्तित करने में प्रभावहीन रही, लेकिन तुलनात्मक रूप से नई वाचा और भी अधिक महिमामय थी क्योंकि पुनरुत्थित यीशु स्वयं परमेश्वर की महिमा है और युगान युग जीवित है, और ये उनका आत्मा है जो अब लोगों को स्वयं यीशु की तरह अधिक विश्वास योग्य होने के लिए परिवर्तित कर रहा है। अब ये सब अद्भुत लगता है। मेरा मतलब है कि ऐसा कौन होगा जो परमेश्वर की महिमा में भागी ना होना चाहे। अब पौलुस आगे ये बताता है कि क्रूस के विरोधाभास ने कैसे कुरिन्थियों की महिमा और सफलता के विचारों को उलट कर रख दिया। आखिरकार राजा के रूप में यीशु का महिमामय उत्थान उनके दुख उठाने, क्रूस पर चढ़ने और मरने के द्वारा ही हुआ। क्रूस पर यीशु ने परमेश्वर के उद्धार को प्रकट किया और वो जगत के पापों के लिए मरे ताकि लोगों का परमेश्वर से मेल मिलाप हो सके। परंतु क्रूस ने और भी बड़ा काम ये किया कि उसने परमेश्वर के स्वभाव को प्रकट किया, जो दुख उठाकर स्वयं को देने वाला ऐसा परम प्रेम बने जो दूसरों की भलाई चाहते हैं। क्रूस ने क्रूसित जीवन को जीने का भी एक नया मार्ग दिखाया, और पौलुस का उद्देश्य यही था कि उसका जीवन और सेवा क्रूस के अनुसार हो। इसलिए भले ही उसका प्रेरिताई जीवन नम्रता, दुख उठाने और गरीबी में था, पर यह सब कुरिन्थियों की ही सेवा के लिए था। और जब उन्होंने पौलुस की गरीबी और दुख उठाने को अस्वीकार किया तो उन्होंने यीशु को भी अस्वीकार किया। पौलुस का जीवन और उसकी अगुवाई का तरीका वास्तव में प्रमाण था कि वो विश्वस्त रूप में क्रूस पर चढ़ाए गए और जीवित हुए यीशु का प्रतिनिधित्व करता है। पौलुस कुरिन्थियों से मेल मिलाप चाहता है, लेकिन वो नहीं चाहता था कि ये बातें तब तक पड़ी रहें जब तक कि वो परिवर्तित होकर क्रूस की इस उलट पुलट कर देने वाली विरोधाभासी बातों को गले ना लगा ले। इस आग्रह के बाद पौलुस भुला दी गई उदारता के विषय की ओर बढ़ता है। वहां अकाल के कारण यरूशलेम के यहूदी मसीही दरिद्रता में पड़ गए थे। अब पौलुस अपने द्वारा नव स्थापित गैर यहूदी कलीसियाओं से मदद के लिए पैसे इकट्ठे करता है। वो सभी मसीही यीशु में अपनी एकता के चिन्ह के रूप में उन्हें राहत सहायता भेंट स्वरूप भेजते हैं, और उसकी कई कलीसियाएं दान देने के लिए बड़ी उत्साहित थी। लेकिन कुरिन्थियों ने पौलुस के साथ अपने विवाद के चलते सहायता के लिए दान इकट्ठा नहीं किया, और पौलुस के लिए ये सिर्फ पैसे की ही बात नहीं थी बल्कि एक और चिन्ह था कि कुरिन्थियों का यीशु के सुसमाचार से परिवर्तन नहीं हुआ है, जो अपने हृदय में उदारता की कहानी है। पौलुस कहता है कि तुम हमारे प्रभु यीशु मसीह की उदारता के अनुग्रह को पहचानते हो कि भले ही वो धनी थे लेकिन तुम्हारे लिए वो गरीब हुए ताकि उनकी गरीबी से तुम धनी बन सको। वो धन संबंधी रूपकों द्वारा सुसमाचार की कहानी बताता है। यीशु ने अपनी महिमामय आदर या धन को त्याग दिया। उसने कंगाल दास के समान मरने के लिए खुद को दीन किया ताकि अन्य लोग जो पाप और मृत्यु द्वारा कंगाल हैं वो ऊंचे उठाए जाएं और परमेश्वर के अनुग्रह द्वारा धनी बन जाएं। मसीही होने के लिए ये आवश्यक है कि ये बात आपके मन और हृदय में गहराई से बैठ जाए। ये आपको एक ऐसे व्यक्ति के रूप में बदल दे जो अधिक उदार है, जो दूसरों की सहायता के लिए अपना जीवन तथा साधन देने को तैयार है।
पत्र के अंतिम भाग में पौलुस कुरंथियों के साथ के अपने विवाद के मुख्य कारण की ओर ध्यान देता है, जो अगुओं का समूह था जिन्हें वो व्यंगात्मक रूप से बहुत बड़े प्रेरित कहता है। वो स्वयं को बढ़ावा देते हुए कुरिंथ में आए और पौलुस के विषय में ये कहकर अटकले लगाने लगे कि वो दरिद्र और असफल अगुआ है। स्वयं को बढ़ावा देने जैसी बात के जोखिम पर पौलुस कहता है, क्या ये लोग वास्तव में योग्यताओं की तुलना करना चाहते हैं? वो उन्हें पूरी तरह से चुप कर सकता था। क्या वो यहूदी बाइबल विशेषज्ञ है? हाँ, पौलुस भी है। वो एक फरीसी था। उसे संपूर्ण बाइबल कंठस्थ थी। क्या वो यीशु के विषय में अपने उत्तम ज्ञान की डिंगे मारेंगे? पौलुस ने वास्तव में पुनरुत्थित यीशु को देखा और उनके साथ समय बिताया था और उसने यीशु के स्वर्गीय सिंहासन के स्थान का दर्शन किया था। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि पौलुस ने अपना पूरा जीवन यीशु के मिशन में दे दिया। उसने अपना आराम और रहन सहन त्याग दिया और कभी भी कुरंतियों से पैसे की मदद नहीं मांगी। पौलुस अपनी जीविका खुद कमाता था, बड़े प्रेरितों के जैसे बहुत पैसों की मांग नहीं करता था। लेकिन पौलुस कहता है कि वो अपनी उपलब्धियों पर घमंड नहीं करता, क्योंकि एक मसीही के लिए ऐसी बातें मायने नहीं रखती है। इसके बदले वो इस बात पर घमंड करेगा कि वो कितना दुर्बल है, क्योंकि उसने अपनी इन्हीं दुर्बलताओं में यीशु के प्रेम और दया को पाया है। जबकि यीशु ने एक बार पौलुस से कहा था कि मेरा अनुग्रह तेरे लिए बहुत है, क्योंकि मेरी सामर्थ निर्बलताओं में सिद्ध होती है। पौलुस कुरिन्थियों को एक गंभीर चेतावनी देकर इस पत्र का अंत करता है। उन्हें स्वयं को जांचने की जरूरत थी। पौलुस के जीने के तरीके के प्रति उनकी घृणा और उन बड़े प्रेरितों के प्रति उनका प्रेम, ये इस बात को दर्शाता है कि वो बुनियादी स्तर पर यीशु को नहीं समझ पाए। वो यीशु के मन परिवर्तित अनुयायियों की तरह नहीं जी रहे हैं, इसलिए वो फिर से उन्हें यीशु के प्रेम के सम्मुख अपने आप को नम्र करने को कहता है। द्वितीय कुरिन्थियों ने हमें पौलुस के जीवन की एक झलक प्रदान की तथा यीशु के क्रूस द्वारा हमारे सामने विरोधाभास को भी प्रदर्शित किया। क्रूस हमारे मूल्यों और दुनिया देखने के नजरियों को चुनौती देता है। हम सफलता, शिक्षा और धन को महत्व देते हैं, लेकिन परमेश्वर नम्रता और दुर्बलता को महत्व देते हैं, क्योंकि यीशु के दुख उठाने, मृत्यु और पुनरुत्थान के द्वारा उनका प्रेम और सामर्थ्य जाना गया। क्रूस परमेश्वर के परिवर्तित करने वाले सामर्थ और पवित्र आत्मा की उपस्थिति का द्वार खोलता है, ताकि यीशु के अनुयायी उनके क्रूसित जीवन को अपना सके। कुरिन्थियों 2 में बस इतना ही। Praise the Lord. आप में से जो लोग इनको इसको पहली बार सुन रहे थे, those who heard it for the first time, just to let you know, there are wonderful resources on YouTube by the Bible Project. Go ahead, Titus. और जो लोग थैंक यू सर जो लोग इस बात को पहली बार सुन रहे थे, उनके लिए मैं बता देना चाहता हूँ कि ऐसे बहुत ही सुनहरे स्रोत जो है बाइबल प्रोजेक्ट के नाम पे आपको यूट्यूब में उपलब्ध होता है। दे आर देयर फॉर एवरी बुक इन द बाइबल एंड थैंकफुली रिसेंटली सम ऑफ देम हैव बीन ट्रांसलेटेड इनटू हिंदी। और ये हर एक पुस्तक को जो है अवलोकन करते हैं और धन्यवाद रूपी हम देख सकते हैं कि इन्होंने हिंदी में भी इन बातों का अनुवाद किया है। So please make use of these resources. Type Bible Project on YouTube and any book of the Bible, you should find these resources. और इसलिए इन बातों का, इन स्रोतों का जो है आप उपयोग करें। आप YouTube पे Bible प्रोजेक्ट करके लिख सकते हैं और किसी भी बाइबल के पुस्तक के ऊपर आप इस तरीके के अवलोकन को प्राप्त करेंगे। Praise the Lord. We are going to now look at a survey of Second Corinthians. और आज हम कोशिश करेंगे कि दूसरी कुरिन्थियों के पुस्तक के ऊपर एक रूपरेखा को जल्दी से देखें। I am intending to share my screen. मैं कोशिश कर रहा हूं कि मैं आप लोगों के साथ अपने स्क्रीन को शेयर कर पाऊं।
लेट मी सी, I have no idea why I cannot see my optimized screen for video clip. Sir, if you find any difficulty, I'll do it for you, sir. Yeah, I'm trying to find my, let me see my, I should have probably given this to you, the PowerPoint. But I have it here, but I don't know why it is not. This is not coming on the screen, right? Is this coming on the screen? No. No, sir. No, okay. Fine. Let me see. Must be in my seminar notes. Okay, I think I'll find it here. Yes. What did I call this? Second Corinthians right here. Usually it comes up and it should show in the thing. It should come up now. Okay. I think it is going to come up now. Can you see it now? Yes, sir. We can see your screen, but not PPT. Yeah. The PPT is not come on yet? No, sir. It's loading, I think. Yeah, it's loading. Why does it say, please move this window away from the shed? How do I do that? Stop shed. Let me try again. Share screen. Yeah, I think this will work now. Yes, sir. Yes, we can see now. Very good. Thank you, Srisha. Okay. So, should get the previous. Okay. Are we ready now? Hum taiyar hai ab. Okay, ready. So this is, we are looking at Second Corinthians. What I want to do is I will go through a survey of this whole letter. I hope you have your Bibles ready and a piece of paper or pen ready. And at the end, maybe we will have time for a few questions. और मैं ये कोशिश करूंगा कि दूसरी कुरिंथियों की पत्री को आज हम जल्दी से देखें. मैं विश्वास करता हूं कि आपके पन्ने और आपके कलम जो है तैयार हैं. और अगर आखिरी में हमारे पास कुछ समय बचता है तो हम प्रश्नों को भी लेंगे. First thing to remember is that the Apostle Paul has a very important role to play in our understanding of the Christian faith. सबसे पहली बात हमें जो मानना चाहिए और विश्वास करनी चाहिए वो यह है कि जो प्रेरित पौलुस है हमारे मसीही विश्वास में बहुत ही मुख्य किरदार को निभाते हैं. Our Christian faith has a distinctive Pauline shape because of the influence of the letters of Paul. जिस तरीके के प्रभाव को पौलुस के द्वारा लिखी हुई पत्रियां रखती है उस वजह से हम देखते हैं कि हमारे मसीह विश्वास में पौलुस के एक विशिष्ट आकार को हम देख सकते हैं. Jesus is the center of our faith. We worship him. However, our faith, the shape of it has been in a very significant way contributed by the Apostle Paul. यीशु मसीह हमारे विश्वास के केंद्र में है और हम उनकी आराधना करते हैं लेकिन हम देखते हैं कि महत्वपूर्ण तरीके से हमारी जो विश्वास की आकार है वो पौलुस के द्वारा दी गई है. Now there are 13 letters of Paul in the New Testament. अब इस बात को आप समझे कि 13 पत्रियों को हम देख सकते हैं पौलुस के द्वारा नए नियम में. And we know they are put in a specific order, Romans, 1 Corinthians, 2 Corinthians, Galatians, Ephesians, etc. और हम जानते हैं कि इसको एक बड़ी एक क्रम अनुसार या सूची अनुसार इसको रखी गई है यानी कि रोमियों की पत्री कुरिन्थियों की पत्री इस तरीके से इसकी सजावट हो रखी है.
And I hope many of us know that you have the first 9 letters to churches and then the next 4 letters addressed to individuals. और मैं विश्वास करता हूं कि आप में से कई लोग इस बात को भी जानते हैं कि पहले जो 9 पत्री है वो कलीसियाओं के प्रति लिखी गई है और बाद की जो 4 पत्रियां हैं वो व्यक्तिगत लोगों के लिए लिखी गई है. And these are arranged according to the length of the letters. और इन्हें जो है उनके लंबाई के अनुसार क्रम के अनुसार जो है व्यवस्थित किया गया है. It's not according to chronology or importance. और ये इनके क्रम के अनुसार या इनके महत्वपूर्णता के अनुसार इसकी व्यवस्थित नहीं है, ये इनकी लंबाई के अनुसार व्यवस्थित किए गए हैं. The next thing to remember that all these letters are occasional. और जो अगली बात हमें याद करना चाहिए वो ये है कि ये सारी पत्रियां जो है किसी घटना संबंधित है. They are related to a situation and they are real situations in the early church. और वो किसी ना किसी परिस्थिति से संबंध रखती हैं और ये सारी परिस्थिति जो है प्राचीन कलीसिया में वास्तविक तौर पे हुई घटनाएं हैं. So when we take 1st and 2nd Corinthians letters together, you realize this is the largest part of the letters of Paul written to any church. और जब हम पहली कुरिन्थियों की पत्री और दूसरी कुरिन्थियों की पत्री को एक साथ लेकर समझने की कोशिश करते हैं, इस बात को समझ पाते हैं कि ये सबसे लंबी या सबसे बड़ी ऐसी पत्री है जो पौलुस के द्वारा लिखी गई है. And a lot of pastoral issues come up and they are dealt with. और हम देख सकते हैं इस पत्री के अंदर बहुत सारी पासवानी मामलों को जो है संबोधित किया जाता है. Now I hope you noticed that in the videos one very important reality was told to us, a reality that existed between Paul and the church. और अगर आप लोगों ने उस वीडियो को देखा है, ध्यान से देखा है, तो आपने इस बात को समझा होगा कि एक बहुत बड़ी वास्तविकता जो कलीसिया और पौलुस के बीच में थी उस बात को बताया जा रहा है. The biggest problem in 1 Corinthians is not division. पहली कुरिन्थियों में जो सबसे बड़ी परेशानी है वो फूट नहीं है. We need to understand that the real problem was there was a serious conflict between Paul and the church. Maybe there were a few people initiating it, but the whole church was affected by this conflict between Paul and the church. इस बात को हमें समझना चाहिए कि सबसे बड़ी जो परेशानी कुरिन्थियों की कलीसिया में है वो यह है कि पौलुस और कुरिन्थियों के जो कलीसिया के विश्वासी हैं, सदस्य हैं, उनके बीच में एक बहुत बड़ी संघर्ष बनी हुई है. और ऐसी बड़ी संघर्ष हो सकता है कुछ लोग उसको उकसा रहे हैं, लेकिन फिर भी सारे जो विश्वासी हैं, सदस्य हैं, इस तरीके के संघर्ष में जो है प्रभावित हो रहे हैं और ऐसी एक बड़ी संघर्ष को हम देख सकते हैं. That is why Paul many times in 1 Corinthians has to defend himself. He has to say, I am an apostle in chapter 9, for example. इसलिए पहले कुरिन्थियों की पत्री में आप देख सकते हैं कई बारी पौलुस अपने आप की हिफाजत करते हैं और वो अध्याय 9 में कहते हैं कि मैं एक प्रेरित हूं. And now when we come to 2 Corinthians, this is a very important letter that both reveals a lot of personal details about Paul, but also his way of thinking. और अब हम जब दूसरी कुरिन्थियों की पत्री में आते हैं, ये बहुत ही महत्वपूर्ण पत्री इसलिए है क्योंकि पौलुस की जीवन के शैली के बारे में काफी सारी बातों को हमारे सामने प्रकट करती है और उसके साथ साथ ये पौलुस की सोच विचारों को भी हमारे सामने प्रकट करने की कोशिश करती है. Now we also need to think about what has happened before Paul writes this letter. अब हमें यह भी सोचने की जरूरत है कि कैसी कैसी बातें पौलुस के द्वारा इस पत्री के लिखे जाने से पहले घटती है. Now, if you keep your Bibles open to 2 Corinthians, you will notice this. और जब आप अपने बाइबल को दूसरे कुरिन्थियों को खोलते हैं तो इस बात को आप देख सकते हैं. Chapter 2, verse 1, Paul says, I did not want to make another painful visit. दूसरे अध्याय के पहले आयत में इस तरीके से लिखा है, मैंने अपने मन में यही ठान लिया था कि फिर तुम्हारे पास उदास करने ना आऊं. So because that means before Paul wrote this, something happened. Paul had made a second visit that had become a very bad experience for Paul and the church.
इसका मतलब यह है कि इस पत्री को लिखने से पहले कुछ ऐसी बात होती है, यानी कि पौलुस एक यात्रा को एक उनके पास जाता है वो, और वो यात्रा जो है वो अनुभव जो है अपने आप में बहुत दुख का कारण बन जाता है. As a result, we read in chapter 2, verses 3 and 4, Paul wrote them a very difficult, severe letter. और हम इस परिणाम स्वरूप देख सकते हैं दूसरे अध्याय के तीसरे और चौथे आयत में कि पौलुस उनके प्रति जो है एक बहुत ही तीव्र और गंभीर किस्म के पत्री को लिखते हैं. Now, to understand this, we will read further before we go to the outline. We realize that Paul had made some travel changes in his plans. अब इस बात को और समझने के लिए कुछ बातों को हमें समझना चाहिए कि पौलुस जो है अपने यात्रा के जो विचार है, सोच है, योजना है, उसमें कुछ तरीके के परिवर्तन को वो करते हैं. Now, I want you to look at this map and you can see Ephesus down on your right. अब मैं चाहता हूं कि आप इस नक्शे को देखें और वहां पे दाएं ओर आप देख सकते हैं एफेसुस है. Or then look up in the north, you will see Philippi, Thessalonica, Berea, they are all part of Macedonia. अब आप उत्तरी ऊपर देख सकते हैं कि फिलिपी, थेसलोनिकी और बेरिया जैसी जगहें हैं जो मैसेडोनिया की प्रांत में आती हैं. And come down and you can see in Achaia you have Corinth. और आप नीचे आने के बाद देख सकते हैं दक्षिण की ओर कि अकाया के प्रांत में कुरिंथ है. Now I want you to look at 1 Corinthians chapter 16. अब मैं चाहता हूं कि आप पहले कुरिंथियों की पत्री 16 अध्याय को देखें. And verse 5 he says, after I go through Macedonia, I will come to you. देखिए पांचवे आयत में 16 अध्याय के पांचवे आयत में वो कहते हैं मैं मकदूनिया होकर तुम्हारे पास आऊंगा क्योंकि मुझे मकदूनिया होकर जाना ही है. Now Paul is at this time in Ephesus. अब पौलुस जो है इस समय में एफेसुस में है. And from Ephesus, he says, I will first go up to Macedonia and then I will come down to you. और एफेसुस से वो कह रहे हैं इस बात को कि मैं पहले मकदूनिया जाऊंगा और मकदूनिया जाने के बाद मैं आपके पास आऊंगा. We see that in verse 8, he says, I am in Ephesus. आठवें आयत में आप देख सकते हैं वो कह रहे हैं कि मैं एफेसुस में रहूंगा, मतलब वो एफेसुस में है. So basically, he told them when he wrote 1 Corinthians, I am in Ephesus, but first I will go to Macedonia, then I will come down to Corinth, and there you can help me, we will raise the money, and there, from there, we will take the money to help the poor in Jerusalem. आप देख सकते हैं यहाँ पे वो कह रहे हैं कि मैं एफेसुस में हूँ लेकिन एफेसुस से मकदूनिया में जो उत्तरी भाग में है वहां जाऊंगा और मकदूनिया से मैं जो है आपके पास आऊंगा, यानी कि आपके पास आकर धन की इकट्ठा करेंगे और धन की इकट्ठा करने के बाद मैं यरूशलेम में जो गरीब लोग हैं उनकी मदद करने जाऊंगा. But then we realize this is not what Paul did. लेकिन उसके बाद हम इस बात को समझ पाते हैं कि ये दरअसल इस बात को पौलुस नहीं करते हैं. How do we know that? 2 Corinthians 1:15 onwards. इस बात को हम कैसे समझ सकते हैं दूसरी कुरिन्थी पहला अध्याय उसके 15वें आयत में. Paul says, because I was confident of this, I wanted to visit you first so that you might benefit twice. I wanted to visit you on my way to Macedonia and to come back to you from Macedonia and then to have you send me on my way to Judea. देखिए वहां पे इस तरीके से लिखा हुआ है, इसी भरोसे मैं चाहता था कि पहले तुम्हारे पास आऊं कि तुम्हें एक और दान मिले और तुम्हारे पास से होकर मकदूनिया को जाऊं और फिर मकदूनिया से तुम्हारे पास आऊं और तुम मुझे यहूदिया की और कुछ दूर तक पहुंचाओ. In his mind, what he wanted to do was from Ephesus, he wanted to go to Corinth first and then go to Macedonia and come back to Corinth again and then go to Judea. तो आप देख सकते हैं कि उनके विचारों में, उनके मन में जो योजना बनी हुई थी वो ये थी कि वो एफेसुस से पहले कुरिंथ में जाए, कुरिंथ से वो जो है मकदूनिया में जाए और मकदूनिया में जाने के बाद वो वापस कुरिंथ में आने चाहते थे और कुरिंथ में आने के बाद वो यरूशलेम की ओर जाना चाह रहे थे. But what happened was something that Paul did not expect. लेकिन हम जानते हैं कि क्या जो बातें घटती है वो पौलुस की अपेक्षा के अनुसार नहीं है. When Paul reached Corinth,
And unexpected, remember in those days, there is no way to communicate you are coming. They were shocked by his appearance. देखिए जब पौलुस कुरिन्थ में आता है इस बात को हमें इससे पहले समझना है कि ऐसी कोई संपर्क की माध्यम नहीं है जिसके वजह वो कह सकते हैं कि मैं आ रहा हूँ और आप देख सकते हैं जब वो कुरिन्थ में चले पहुंचते हैं तो वहां के लोग इनके प्रकटीकरण को देकर जो है बहुत ही आश्चर्यजनक हो जाते हैं. So they have a very bad meeting. तो इसका मतलब है उनकी मुलाकात जो है बड़ी अच्छी नहीं होती है. From there, Paul decides in deep pain he went away to Macedonia. और उसके बाद हम देख सकते हैं वो लिखते हैं कि बड़े दुख के साथ वो मकदूनिया की ओर चले जाते हैं. And he did not come back to Corinth. और उसके बाद वो कुरिन्थ में वापस नहीं आते हैं. Instead, he goes to Ephesus. और इसके बजाय कि वो कुरिन्थ में आए वो एफेसुस में चले जाते हैं. We read about that in chapter 1 of 2 Corinthians. हम इस बात को दूसरे कुरिन्थियों के पहले अध्याय में पढ़ते हैं. And we read in 1:8 that Paul had such a terrible experience in Ephesus that he thought he was going to die. और पहले अध्याय के 8वें आयत में इस तरीके से लिखा है कि वो एफेसुस में इतनी बुरी किस्म की एक घटना उनके साथ घटती है कि वो उनको लगता है कि उनकी मृत्यु हो जाएगी. And so he is very disturbed because he has now written another letter to Corinth, sent it through Titus. और इसलिए वो बहुत ही परेशान है और इस तरीके के एक अवस्था में वो एक और कुरिन्थ की ओर जो है पत्री को लिखते हैं और इस पत्री को टाइटस के हाथों वो भिजवा देते हैं. And he tells Titus, I will meet you in Troas. और वो टाइटस से इस तरीके से कहते हैं कि मैं आपसे त्रोआस में मिलूंगा. You can read that in chapter 2 verse 12. आप इस बात को दूसरे अध्याय के 12 वचन में पढ़ सकते हैं. He says, 12 and 13, he said, I had no peace of mind because I did not see my brothers there. अब देखिए 12 और 13 आयत में इस तरीके से लिखा हुआ है, तो मेरे मन में चैन ना मिला इसलिए कि मैंने अपने भाई तीतुस को नहीं पाया. And so, after that, from Troas, he goes on to Macedonia where he will meet Titus. और उसके बाद हम देख सकते हैं कि वो त्रोआस से मकदूनिया में चले जाते हैं जहां पे उनकी मुलाकात टाइटस से होती है, तीतुस से होती है. A lot of things have happened, friends, between 1st and 2nd Corinthians. That is what I was trying to help you to understand what is the inner dynamics going on. तो मैं इस बात को आपको समझाने की कोशिश कर रहा था कि पहले कुरिन्थियों और दूसरे कुरिन्थियों के मध्य में जो है बहुत सारी बातें घटती है और ऐसी बातें जो है इस पत्री की भूमिका के रूप में है. So now that we have a very simple background or context, let us look at the three main parts of this letter. अब क्योंकि हमारे पास बहुत ही सरल सा और बहुत ही साधारण सा एक भूमिका है तो अब हम आए तीन मुख्य विभाजन को इस पत्री में जो हम पाते हैं उसको देखने की कोशिश करें. So in the first part, chapters 1 to 7, Paul will speak about these travel changes, etc. And a lot of time he spends to talk about ministry, apostleship, etc. पहले जो भाग है यानी कि अध्याय 1 से लेकर अध्याय 7 तक पौलुस अपने ऐसी यात्राओं में जो परिवर्तन आए हैं, योजनाओं में जो परिवर्तन आए हैं उनके बारे में बात करते हैं और प्रेरिताई के विषय में काफी सारी भिन्न भिन्न बातों को बताने की कोशिश करते हैं. Then the second part he talks about that plan. Remember he always had the plan to get them to give generously to the poor in Jerusalem to complete the collection. और दूसरे भाग में हम देख सकते हैं पौलुस अपने उस योजना के बारे में बात करता है जिस योजना के तहत वो चाहता है कि लोग जो है उदारता पूर्ण तरीके से इकट्ठा करे, चंदा इकट्ठा करे, भेंट इकट्ठा करे ताकि गरीबों को वो दे पाए. And in chapters 10 to 13 he will talk about several aspects where he is forced to defend his own apostleship against some other people whom he calls super apostles. और 10वें अध्याय से लेकर 13वें अध्याय तक हम देख सकते हैं पौलुस विभिन्न किस्म के
विभिन्न तरीकों के पहलुओं के बारे में बात करते हैं, जहां पे वो अपने ही प्रेरिताई के जो बुलाहट है उसकी हिफाजत करते हुए बात करते हैं, और हम देख सकते हैं कि वो उन बड़े जो प्रेरित हैं उन लोगों के विरुद्ध में बताई गई बातों को भी हिफाजत करने की कोशिश करते हैं। We are looking at chapters 1 to 7, 8 and 9 and 10 to 13. These are the three major parts of this letter. हम देख सकते हैं कि इस पत्री में तीन मुख्य भाग हैं, यानी कि पहला भाग पहले अध्याय से लेकर सातवें अध्याय तक, दूसरा भाग आठवें अध्याय से नौवें अध्याय तक, और तीसरा भाग दसवें अध्याय से तेरह अध्याय तक है। Now let us quickly look at these sections in the three parts. अब आए हम इन भाग को थोड़े से और विवरण में देखने की कोशिश करें। First thing we notice is that Paul talks about how God has comforted him even though he went through such a difficult time. पहली बात तो हम देख सकते हैं पौलुस उस बारे में बात करते हैं जहां पे परमेश्वर ने उसे सांत्वना दिया है इसके बावजूद भी कि वो बहुत ही कठिन परिस्थितियों में से होकर गुजर रहा है। Sometimes we people think that if we follow God and we pray and we fast then we will not go through any painful and difficult situations. कई बारी हम लोग इस तरीके से सोचते हैं कि हम अगर उपवास कर ले, अगर हम प्रार्थना कर ले, अगर हम प्रभु की उपस्थिति में बैठ जाए तो हमारे जीवन में कठिन परिस्थितियां नहीं आएंगी। But what we find in this passage is that Paul goes through severe sufferings, but he says, God delivered us as if we were dead and he brought us back to life. It shows the weakness of the apostles. और आप देखिए इस पत्री में, इस गद्यांश में जो है पौलुस इस तरीके से बताने की कोशिश कर रहा है कि वो बहुत ही तीव्र किस्म के दर्द में से, परेशानियों में से होकर गुजर रहा है, और यानी कि ऐसे मान लीजिए कि वो मृत्यु की परिस्थितियों में से होकर गुजरता है, और वहां से प्रभु जो है उसको उभारता है, वहां से प्रभु उसको निकालता है, और इस तरीके से वो बताने की कोशिश कर रहा है कि प्रेरित के जीवन में किस तरीके की परेशानियां हैं। And then from chapter 1 verse 12 to 2:11, he will talk about how he had to change his plans and what happened in the painful meeting, and he wrote a severe letter, and there was probably someone who was the ringleader of that, who maybe humiliated Paul, and Paul said, please forgive that man. और देखिए पहले अध्याय के 12वां आयत से लेकर दूसरे अध्याय के 11वां आयत तक पौलुस इन बातों के बारे में बात करता है, यानी कि वो बताता है कि कैसे उसके योजनाओं में परिवर्तन आया है, कैसे उसका जो मुलाकात रही है वो बड़ी दुखदाय बनी है, और कैसे वो एक बहुत ही कठोर किस्म के एक पत्री को लिखता है, और उसके बाद वो इस बात को भी कहने की कोशिश करता है कि जो उनका अगुआ है जिसने उनको पौलुस के विरुद्ध उकसाया है उस व्यक्ति को आप माफ कर दीजिए। And then we read in chapter 2, verses 12 and 13, that Paul wants to meet Titus. Why? Because he's anxious about the Corinthians. When he sent that second letter, have they rejected him completely? Because they are still, he calls them his children. Has he lost them? He's very anxious about the Corinthians. और हम देख सकते हैं उसके बाद दूसरे अध्याय के 12वें और 13वें आयत में जहाँ पे पौलुस तीतुस से मुलाकात करने की कोशिश कर रहा है, वहां पे पौलुस जो है बड़े चिंता में है, उसके मन में किसी तरीके की चैन नहीं है, और ये इसलिए है ताकि वो जानना इसलिए है क्योंकि वो जानना चाहता है क्या कुरिन्थियों की कलीसिया ने उसको पूरी तरीके से इनकार कर दिया है, क्या उन्होंने अपनी बात को पौलुस की बात को मान लिया है, क्योंकि अब भी वो उन्हें अपने संतान के रूप में देख रहा है, इसलिए वो बड़ी चिंता में उनके प्रति है। Now look at chapter 2 verse 13. So Paul says, even though I had a wonderful ministry in Troas, because I was anxious to meet Titus, I did not have, he says, peace of mind. So I left them and I went to Macedonia. और देखिए वहां पे किस तरीके से वो बोलते हैं, जब मैं मसीह का सुसमाचार सुनाने को त्रोआस आया और प्रभु ने मेरे लिए एक द्वार खोल दिया, फिर भी वो कहते हैं कि तो मेरे मन में चैन ना मिला, इसलिए कि मैंने अपने भाई तीतुस को नहीं पाया, इसलिए उनसे विदा होकर मैं मकदूनिया को चला गया। और आफ्टर दिस नाउ व्हाट यू विल फाइंड इज ही डज नॉट टेल यू व्हाट हैपेंड इन मैसेडोनिया। और उसके बाद आप देख सकते हैं वो ये नहीं कहते हैं कि मकदूनिया में उनके साथ क्या होता है।
And actually what happens is what we can call a detour. When you are going on the main road, but then you go off to one side somewhere long and then come back on the main road. और आप देख सकते हैं कि यहाँ पे कैसी बातें घटती है उनको हम इस तरीके से परिभाषित कर सकते हैं कि वो जो है उनकी यात्रा में एक परिवर्तन आता है। यानी कि मान लीजिए आप एक मुख्य सड़क पे होकर चल रहे हैं और उस सड़क से आप जब मुड़ जाते हैं तो आप उस सड़क तक पहुंचने के लिए फिर काफी लंबी छोटी छोटी गलियों में से होकर गुजरते हैं। कुछ इस तरीके की घटना उनके साथ घटती है। Remember he said in 2:13 that I went to Macedonia? इस बात को क्या आप याद रखते हैं कि उन्होंने दूसरे अध्याय के 13 आयत में बोला है कि मैं मकदूनिया चला गया था। And then he says nothing about when he reached and what happened. और उसके बाद वो मकदूनिया में पहुंचने के बाद क्या हुआ या फिर मकदूनिया कब पहुंचे इन बातों को नहीं बताते हैं। एंड यू विल फाइंड दिस ओनली इन चैप्टर 7 वर्स 5। और इन बातों को आप फिर सातवें अध्याय के पांचवें आयत में ही पाते हैं। देयर यू विल रीड व्हेन वी केम इनटू मैसिडोनिया वी हैड नो रेस्ट बट वी वर हैरस्ड एट एवरी टर्न कॉन्फ्लिक्ट्स ऑन द आउटसाइड फियर्स विद इन बट गॉड कंफर्टेड अस बाय द कमिंग ऑफ टाइटस। और देखिए पांचवें आयत में वो इस तरीके से कहता है क्योंकि जब हम मकदूनिया में आए तब भी हमारे शरीर को चैन नहीं मिला परंतु हम चारों ओर से क्लेश पाते थे, बाहर लड़ाइयां थी, भीतर भयंकर बातें थी, तो भी दोनों दिनों को शांति देने वाला परमेश्वर ने तीतुस के आने से हमको शांति दी। Okay, do you realize what has happened? We have a beautiful passage from 2:14 to 7:4, which has completely been a, like a separate passage talking about Christian life and ministry before Paul goes back to talking about his travel. तो आपको क्या समझ आ रहा है यहाँ पे क्या हो रहा है? वो दूसरे अध्याय के 14 आयत से लेकर सातवें अध्याय के 4 आयत तक काफी विभिन्न तरीके के मसीह जीवन से संबंधित बातों को करते हैं, सेवकाई से संबंधित बातों को करते हैं और उसके बाद सातवें अध्याय के 5 आयत में जो है वो मकदूनिया में किस तरीके की बातें होती है उनकी यात्रा के विषय में वो बताने की कोशिश करते हैं। चैप्टर 2 एंड द लास्ट पार्ट ऑफ दैट पॉल सेज वी अपोस्टल्स आर लाइक स्लेव्स ऑफ क्राइस्ट वी आर बीइंग टेकन इन ए ट्रायंफल प्रोसेशन बट वी आर द कैप्टिव्स ऑफ क्राइस्ट। दूसरे अध्याय के आखिरी भाग में वो देखिए क्या कह रहा है। वो कह रहा है हम मसीह में दासों के समान हैं, गुलामों के समान हैं, हम विजय उत्सव में जरूर भागी है लेकिन फिर भी हम परमेश्वर के गुलाम हैं। इफ यू वांट टू अंडरस्टैंड दैट इवन बेटर यू कैन लुक एट 1 Corinthians 4:9। और अगर इस बात को आप और अच्छी तरीके से समझना चाहते हैं तो आप पहली कुरिन्थियों की पत्री 4 अध्याय उसके 9 वचन को भी देख सकते हैं। That is such a different view of apostleship. और वो इतना बहुत ही अलग किस्म का एक नजरिया है प्रेरिताई को लेकर। And in that passage, Paul says, we apostles don't have nice clothes, we are hungry, we are like garbage. और उसके बाद वहां पे वो कहते हैं कि हम प्रेरितों के पास अच्छी पहनावा नहीं है, हम भूखे रहते हैं, हम कूड़ों के समान हैं। Sometimes it looks like today's world, we like to call some people apostles, but they are the ones maybe who have the, you know, more money than somebody else. और आज हमें ऐसा मालूम होता है और दिखाई देता है कि Hello? हम कुछ Yes, sir. Are you able to hear me, sir? Hello. And then in chapter 3, Paul speaks about the ministers of the new covenant. और हम देख सकते हैं कि अध्याय 3 में पौलुस यहाँ पे नए वाचा के सेवकों के बारे में बात करते हैं। He says the old covenant was great, but it was temporary. It was fading away under Moses. वो कहते हैं कि पुरानी वाचा जो है वो बहुत ही महान हुआ करती थी लेकिन अब जो है वो मिट रहा है और मूसा के अंतर्गत अगुवाई में वो जो है अब मिट रहा है। And now what makes a new covenant special is the work of the Spirit.
अब नई वाचा को किस कौन सी बात विशिष्ट कर देती है, वो पवित्र आत्मा का कार्य है. And that prepares him to say something about in chapter 4 about the treasure that is there in his life and the trials of life. और वहाँ पे इन बातों को कहने के बाद वो जो है चौथे अध्याय में ऐसे धन को वो कहने की कोशिश बताने की कोशिश करता है जो उसके जीवन में है और उसके जीवन में आई भी कुछ परेशानियों को क्लेशों को भी वो बताने की कोशिश करते हैं. He tries to tell that listen, we apostles are like a earthen pot that can be easily broken, but what is inside us, that is the work of the Spirit, is the treasure. God has put the treasure inside us. वो इस बात को कहने की कोशिश कर रहे हैं कि आप सुनिए कि हम जो प्रेरित हैं, हम मिट्टी के पात्र के समान हैं, हम टूट सकते हैं, हम आसानी से टूट सकते हैं, लेकिन जो हमारे अंदर है वो एक धन के समान है क्योंकि वो पवित्र आत्मा का कार्य है जो हमारे अंदर छुपाई गई है. We are very vulnerable. We are very weak. We can be killed. हम बड़े कमजोर किस्म के लोग हैं. हम हमें मारा जा सकता है. For example, when Jesus spoke, we read in Luke chapter 21 and verse 16, he said, some of you will be killed. क्योंकि हम देख सकते हैं उदाहरण के लिए लूका रचित सुसमाचार 21 अध्याय उसके 16 वचन में यीशु मसीह कहते हैं कि आप में से कुछ लोग मारे जाएंगे. But in verse 18, just right after that, he says, but not a hair of your head will be lost. लेकिन 18 आयत में उसके बाद तुरंत कहते हैं कि आपके सर के एक बाल भी नहीं टूटेगा. So in some way we are weak and vulnerable, but in another way, in God we are indestructible, we are invincible in the kingdom. और हम देख सकते हैं एक तरफ हम लोग बड़े कमजोर हैं, हमें मारा जा सकता है, लेकिन दूसरे तरफ जब हम परमेश्वर में हैं तब हमें हानि नहीं पहुंचाई जा सकती, हमें नाश नहीं किया जा सकता है. Now in chapter 5, Paul will talk about the present life and the future life, and he uses the metaphor of clothes and house together. पांचवें अध्याय में आप देख सकते हैं पौलुस वर्तमान के जीवन के बारे में और आने वाले यानी कि भविष्य के जीवन के बारे में बात करने की कोशिश करते हैं और उसके बाद वहां पे जो है दो रूपकों का वो इस्तेमाल करते हैं यानी कि वस्त्र के रूपक को और वो घर के रूपक को इस्तेमाल करते हैं. एंड द हाउस ही इज टॉकिंग अबाउट इज नॉट हेवन गोइंग टू हेवन, ही इज टॉकिंग अबाउट गेटिंग ए न्यू रिजरेक्टेड बॉडी. और जिस घर की वो बात कर रहे हैं वो ये नहीं है कि आप स्वर्ग में चले जाएंगे, स्वर्ग की बात वो वहां पे नहीं कर रहे हैं, वो कह रहे हैं कि आपको एक नया शरीर पुनरुत्थान पाया हुआ शरीर मिलेगा. And he says that well-known passage in chapter 5 verse 17 that if anyone is in Christ they are entering into a new creation. और 17 आयत में वो बड़ी प्रसिद्ध वाक्य को वो वहां पे कहते हैं कि इसलिए यदि कोई मसीह में है तो वह नई सृष्टि है. अच्छा, let me explain this, and Titus, you have to follow me. Many of us think what this says is if you believe in Christ, you become a new person. That is how we usually translate this. और कई बारी हम जो है इस व्याख्या को इस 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 आयत को जो है इस तरीके से व्याख्या करते हैं, इस बात को इस तरीके से समझते हैं कि अगर आप मसीह पे विश्वास करते हैं तो आप एक नई सृष्टि बन जाएंगे. But look at the one of the translations, the NIV says, where anyone is in Christ, not that he or she has become a new creation, but they have entered into the new creation. लेकिन देखिए जैसे एनआईवी अनुवाद इस तरीके से कहता है कि अगर कोई मसीह में है तो वो नई सृष्टि नहीं बनता है लेकिन वो नई सृष्टि में प्रवेश करता है. Yes, of course there is a change in our life, but more than anything else we enter into God's new creation.
हाँ, एक ऐसी जरूर वास्तविकता है जहां पे हमारे जीवन में किसी तरीके की परिवर्तन जरूर आई है, लेकिन उसके साथ साथ वही नहीं, हमें ये भी समझना है कि परमेश्वर की नई सृष्टि में हम प्रवेश कर चुके हैं। And then he talks about the great ministry of reconciliation. God wants to reconcile the whole world to himself and he has given that task to us to share with the world. उसके बाद पुनर्स्थापना से संबंध रखने वाली उस बड़ी और महान सेवकाई के बारे में वो बात करते हैं। वो कह रहे हैं कि परमेश्वर पूरे संसार को अपने साथ पुनर्स्थापित करना चाहता है और इस कार्य को परमेश्वर ने मुझे और आपको दिया है। And now in chapter 6 in the first part, he will appeal to them from all the kinds of sufferings he has been going through. छह अध्याय के पहले भाग में वो उन लोगों को आह्वान देता है, हर एक अपने उस परेशानी और क्लेश को बताते हुए जिनमें से वो होकर गुजरा है। If you read that, you will find the kinds of suffering and perseverance instead of giving up Paul and his companions are going through. और आप अगर उस आयत को पढ़ते हैं तो वहां पे समझ सकते हैं कि किस किस्म के परेशानियों में से, क्लेश में से, और किस तरीके के धीरज को वो धरते हैं और कैसे वो ना हार मानते हुए आगे को बढ़ रहे हैं। In the second part of chapter 6, he is warning them once again not to go back to their old way of paganism and immorality. और देखिए, हम देख सकते हैं 6 अध्याय के दूसरे भाग में वो उनको चेतावनी देते हैं कि आप अपने पुराने तौर तरीके यानी कि मूर्ति पूजा के और अनैतिकता के तौर तरीकों में वापस ना लौटे। So you see, this detour is now over. और अब देख सकते हैं कि जो यात्रा में परिवर्तन आया है वो समाप्त हो रहा है। And now he talks once again, I came to Macedonia and God comforted me and Titus told me that you have changed your mind, you have repented and you were nice to him, so I am now very satisfied. अब देखिए, सातवें अध्याय के 5 आयत से वो इस बात को कहने की कोशिश करता है कि मैं मकदूनिया में आया, परमेश्वर ने मुझे सांत्वना दिया और तीतुस में से मेरी मुलाकात हुई, उन्होंने मुझे बताया कि आपने अपने मन को फिरा लिया है, आपने परिवर्तन अपना लिया है और इस सारी बात से मैं सांत्वना पाया हूँ। So in chapter 7 in the last verse he says, I am glad I can have complete confidence in you. और सातवें अध्याय के आखिरी आयत में वो कहते हैं कि मैं आनंदित हूं क्योंकि मुझे हर बात में तुम पर पूरा भरोसा है। So now that relationship has been, so the chapters 1-7, the relationship has been, made all right. Paul goes back and tells them, okay, we need to start collecting money for the poor in Jerusalem. अब देखिए, जो रिश्ता है वो पुनर्स्थापित हो चुका है, उसमें सुधार आ चुकी है। पहले अध्याय से सातवें अध्याय तक इन बातों को हम देख सकते हैं और उसके बाद वो इस बात को कहते हैं कि अब हमें उस चंदे को इकट्ठा करना है, भेंट को इकट्ठा करना है जो यरूशलेम में गरीब लोगों के लिए है। These two chapters are very well known chapters, especially there are Bible verses many people like to use from this chapters. और ये दो अध्याय जो है बहुत ही प्रसिद्ध अध्याय हैं, खास करके इन अध्यायों में से कई ऐसे आयत हैं जो हमें बहुत ही पसंद है इस्तेमाल करना। God loves a cheerful giver, we like to use that, is from chapter 9. हम अध्याय 9 से इस बात को पसंद करते हैं बोलना कि परमेश्वर उदारतापूर्ण देने वाले को प्रभु पसंद करता है। We have sometimes that verse in many of our offering envelopes. और कई हमारे जो ऑफरिंग के एनवलप होते हैं, पन्ने होते हैं, उनमें भी इस आयत को हम छाप देते हैं। But I just want to remind you that that is a passage where Paul is not raising money for his own ministry, he is raising to help another group of poor people. और यहाँ पे मैं आपको याद दिलाना चाहता हूँ कि यहाँ पे जो पैसा इकट्ठा पौलुस कर रहा है वो अपनी सेवकाई के लिए नहीं कर रहा है, एक दूसरे दल को मदद करने के लिए पौलुस इस चंदे को, इस भेंट को इकट्ठा कर रहा है। So when you are trying to raise money for another group of people, not for your own, maybe that's when you should use that verse, chapter 9, verse 7.
और जब 9 अध्याय के 7वें आयत को आप अपने लिए इस्तेमाल करना चाहते हैं, तब वो एक ऐसा संदर्भ होना चाहिए जहां पे आप अपने लिए नहीं पैसा इकट्ठा कर रहे, परंतु आप दूसरे लोगों के लिए पैसा इकट्ठा करने की कोशिश कर रहे हैं। मनी इज वेरी इंपॉर्टेंट इन आवर ह्यूमन लाइफ। पैसा बहुत ही जरूरी है एक इंसान के जीवन में। Those of us who are in the church ministry as pastors and leaders, we have to deal with money, we have to raise money, we have to use the money. और जो लोग आजकल चर्च में पासवानी की सेवकाई या प्रशासन में या फिर अगुए हैं, वो आपको पता है कि हमें पैसों की जरूरत है, हमें पैसों को इकट्ठा करना पड़ता है, हमें पैसों से कई सारी बातों को का मदद मिलता है। And in this passage, you will find Paul talks a lot about accountability. He always says that I have sent so-and-so and there are two other brothers and they are going to, as a group, there is accountability before everybody when it comes to money. You can read about that in these two chapters. और इन दोनों अध्यायों में आप काफी बारी पौलुस जो है पैसे से संबंध रखने वाली लेखी के बारे में बात करता है, यानी कि वो कहते हैं कि मैंने उस भाई को भेजा है, उन दोनों भाइयों को भेजा है, समूह को भेजा है। इस तरीके से वो कहता है कि पैसों के इर्द गिर्द जब भी बातें होती है, एक लेखी के स्वभाव हमारे अंदर, मनोभावना हमारे अंदर होनी चाहिए। और इन बातों को आप इन दोनों अध्याय में पढ़ सकते हैं। Remember, Paul did not ask the Corinthians for money because he had a different relationship with them. For himself, he worked, supported himself, he worked at a trade. इस बात को याद करें कि पौलुस कभी भी कोरिंथियों से अपने लिए पैसा नहीं मांगता है, उनसे पैसा को अपने लिए इकट्ठा नहीं करता है। उनका संबंध, उनका रिश्ता उनके साथ अलग होता है। अपने लिए जो है वो मेहनत करता है और अपने पेशे से वो पैसे को इकट्ठा करता है। Some of us in this group, we talk about full-time ministry. If our definition of full-time ministry, maybe Apostle Paul will not be able to fit that. और हम में से कई लोग जो है संपूर्ण काल के सेवकाई के लिए के बारे में बात करते हैं, यानी कि फुल टाइम मिनिस्ट्री की बात करते हैं, और हमारी हो सकती है जो फुल टाइम मिनिस्ट्री के लिए परिभाषा है उसमें पौलुस की सेवकाई या पौलुस नहीं ठीक बैठेंगे। Because we read in passages like 1 Thessalonians 2:9 that Paul says we worked night and day to support ourselves. Night and day he was doing work with the leather work. और हम देख सकते हैं पहले तस्लोनियों क्योंकि पत्री दूसरा अध्याय 9 आयत में इस तरीके से लिखा हुआ है कि हमने रात दिन अपने आप को मदद करने के लिए मेहनत करी है। रात और दिन वो जो है चमड़े के काम को चमड़े के साथ वो काम कर रहा है। So friends, money is very important and especially as Christians in any field and especially as leaders, we have to provide accountability for money. इसलिए दोस्तों पैसा बहुत ही जरूरी है, सेवकाई में पैसा बहुत जरूरी है, लेकिन मसीह अगुवे होने के नाते हमें पैसे का लेखा बहुत ही अच्छी तरीके से देना आना चाहिए। Now in chapters, these last four chapters, Paul will defend his ministry. अब इन आखिरी चार अध्यायों में पौलुस अपनी सेवकाई को जो है हिफाजत करते हैं। It's as I mentioned earlier, there are some people who look down at Paul. जैसे मैंने आपको पहले बताया कुछ ऐसे लोग हैं जो पौलुस को अब तुच्छ जान रहे हैं। Look at verse 10. It says, some people say his letters are weighty and forceful, but in person he is unimpressive and his speaking amounts to nothing. That's what some people, his own spiritual children are saying. देखिए उनके अपने आत्मिक बच्चे कैसे बातों को उनके बारे में कहते हैं। 10वें अध्याय के 10वें आयत में वो कहते हैं कि क्योंकि वो कहते हैं उसकी पत्रियां तो गंभीर और प्रभावशाली है, परंतु जब वो सामने होता है तो वो ध्येय का निर्बल और व्यक्तव में हल्का जान पड़ता है। And so we find that we have people who look down at Paul. तो हम देख सकते हैं यहाँ पे ऐसे लोग हैं जो पौलुस को तुच्छ जानते हैं। And so he has to defend himself very sadly. और इसलिए बड़े दुख की बात यह है कि उनको अपने ही बचाव करना पड़ रहा है। So, in chapter 11, verse 1, till chapter 12, verse 13, Paul says, now I am going to talk like a fool because I'm going to talk about myself.
ग्यारहवें अध्याय के एक आयत से लेकर बारहवें अध्याय के 13 आयत तक पौलुस कहते हैं कि अब मैं मूर्खों के समान बात करूंगा क्योंकि मैं अपने बारे में बात करने जा रहा हूँ. Look at chapter 11, verse 1. He said, I hope you will put up with me in a little foolishness. और 11वें अध्याय के पहले आयत में वो कहते हैं, यदि तुम मेरी थोड़ी सी मूर्खता सह लेते तो क्या ही भला होता. And then look at chapter 12, verse 1-11. He says, I have made a fool of myself, but you drove me to it. 12वें अध्याय के 11वें आयत में देखिए वो कहता है, मैं मूर्ख तो बना परंतु तुम ही ने मुझे ये करने के लिए विवश किया. So you see what Paul is going to do here is he's going to boast and he realizes that boasting is foolishness. यहाँ पे आप देख सकते हैं वो अपने बारे में घमंड करने जा रहा है और ऐसा गर्व करना ऐसा घमंड करना पौलुस मानता है कि मूर्खता है. Now who are the people who have caused Paul to become so defensive? अब ऐसे लोग कौन हैं जिन्होंने पौलुस को इस तरीके से अपने आप का बचाव देने के लिए विवश किया है? He calls them false apostles. वो उनको जो है झूठे प्रेरितों के रूप में बताता है. Oh, they look like lambs, but they are actually wolves. वो कहते हैं कि ये भेड़ों के समान दिखाई देते हैं, लेकिन है असली में लोमड़ी. And what they do is they will exploit you. He is telling the Corinthians. और वो कहते हैं कि ये लोग आपका शोषण करेंगे. And he says to them, look at chapter 11, verse 20. He says, unfortunately, you Corinthians are so blind that you allow these people to enslave you and exploit you and take advantage of you, and you don't even realize they are doing that to you. 11वें अध्याय के 20 आयत में देखिए वो कहते हैं, क्योंकि जब तुम्हें कोई दास बना लेता है या खा जाता है या फंसा लेता है या अपने आप को बड़ा बनाता है या तुम्हारे मुंह पर थप्पड़ मारता है तो तुम सह लेते हो. After that, Paul will talk about his own sufferings. उसके बाद पौलुस अपने ही दुख सहने के बारे में बात करता है. Especially from 11:23 onwards, the kinds of different types of sufferings Paul went through. Unbelievable. खास करके 11वें अध्याय के 23 आयत से आप देख सकते हैं जिस तरीके की विभिन्न परेशानियों और क्लेशों में से वो होकर गुजरता है, ये विश्वसनीय योग्य नहीं है. And all that because he has been forced to talk like a fool. और ये सब इसलिए वो बताता है क्योंकि एक मूर्ख के समान बोलने में उसको विवश किया गया है. Paul says, I am like my savior who was a suffering servant. पौलुस बोलते हैं कि मैं अपने मसीहा के समान हूँ, उद्धारकर्ता के समान हूँ, जो एक दुख सहने वाला दास के रूप में दिखाई देता है। I will boast about my weaknesses. और इसलिए वो कहता है कि मैं अपने कमजोरियों के ऊपर गर्व करूंगा. You know, in chapter 11, verse 30 to 33, he said, I will tell you about my weakness, how once in Damascus I had to escape and they had to lower me in a basket. और देखिए वो इस बात को कहने की कोशिश कर रहा है 30 अध्याय से 33 आयत में कि मैं बताऊंगा कि मैं किस तरीके से कमजोर हूँ. वो कहता है कि एक बारी तो दमिश्क में मुझे जो है एक बास्केट में जो है नीचे उतार देना पड़ा. And then, by the way, the same story is also mentioned in Acts chapter 9, 23 to 25. और हम देख सकते हैं कि प्रेरितों के काम 9 अध्याय उसके 25 आयत से 29 आयत तक जो है इसी कहानी को दोहराया गया है. Why does Paul tell all these things? तो पौलुस इन सारी बातों को क्यों बता रहा है? And finally in chapter 12 he will even talk about a great revelation, but then he will say, but I also had a thorn in the flesh. 12वें अध्याय से 1 आयत से लेकर 13 आयत तक हम देख सकते हैं पौलुस अपने बड़े बड़े प्रकाशनों के बारे में भी बात करते हैं, लेकिन आखिरी में वो कहते हैं कि मेरे शरीर में एक कांटा भी लगी हुई है. Lot of people have all kinds of question, what is this thorn in the flesh? और कई सारे लोगों के पास सवाल है कि ये कांटा क्या है. I have read a lot, there are different views about this. और काफी लोगों की अपनी अपनी नजरिया है इसके बारे में. Some say there was some physical problem that Paul had. कुछ लोग कहते हैं कि कुछ शारीरिक कमजोरी में से होकर वो गुजर रहा है. Paul was always, wherever he went, he had opposition, especially from his own Jewish people. कुछ लोग कहते हैं कि जहां जहां पे भी पौलुस जाते हैं उन्हें विद्रोह सहना पड़ता है, खास करके अपने ही यहूदी लोगों के द्वारा. And he prayed so hard and God did not answer his prayer in that way.
लेकिन हम देख सकते हैं वो बड़े बहुत मेहनत करते हुए प्रार्थना करता है, कठिन प्रार्थनाओं को करता है, लेकिन परमेश्वर उसकी प्रार्थनाओं का उत्तर नहीं देता है। But he says, God's grace has sustained me. लेकिन वो कहता है कि परमेश्वर के अनुग्रह ने मुझे संभाला है। Finally, at the last part, Paul tells them, I am coming, but I am really afraid. I have fears that there will be fighting and shouting when I come there. लेकिन पौलुस आखिरी में इस बात को बताते हैं अब कि मैं आ रहा हूं, लेकिन आने के साथ वो है इन बातों को भी बताते हैं कि मैं भयभीत हूं, मैं इस बात से डरता हूं कि वहां पे आने के बाद कई सारे लोग चिल्लाएंगे और लड़ाई होगी। यू सी दैट इन द लास्ट सेक्शन ऑफ चैप्टर 12। आप इस बात को जो है बारहवें अध्याय के आखिरी भाग में देख सकते हैं। And it is because of this that sometimes some scholars think maybe chapters 10 to 13 was written a little later after some more things had happened between Paul and the Corinthians and later on added along with this. Some people think this could be a later section. इसलिए कुछ विद्वान इन बातों को समझने के बाद इस तरीके से सोचते हैं, उनकी नजरें इस तरीके से बन जाती है कि 10 अध्याय से 13 अध्याय तक का जो भाग है, हो सकता है कि एक और बारी कुरिन्थियों के साथ पौलुस के मुलाकात के बाद ऐसी कुछ घटनाएं हुई होंगी जहां पे फिर से उन्हें दुख पहुंचा है, और इन घटनाओं के बाद पौलुस ने इनको जो है इस भाग को जो है लिखा है, और उसके बाद जो है दूसरी कुरिन्थियों के बाकी जो पहले भाग है उसके साथ इस भाग को जोड़ा गया है। Sorry, Titus. I mean, it's not that Paul may have met them, but something may have happened still between them, and that could have caused Paul to write this section. So we are not talking about a visit, but some still relationship became bad. और गलती माफी चाहता हूँ, मैंने गलत अनुवाद किया है। वहाँ पे ऐसे हो सकता है कि पौलुस ने जो है उनके साथ मुलाकात नहीं किया है शारीरिक तौर से, लेकिन कुछ ऐसी बातें, कुछ उनके रिश्ते में फिर से जो है मुठभेड़ हुआ होगा, कुछ परेशानी आई होगी, जिस वजह से पौलुस को इस बात को लिखना पड़ रहा है। Yes, remember in 7:16 we read that he has complete confidence in them. और सातवें अध्याय के 16वें आयत में देखिए, उस बात को आपको याद रखना है कि पौलुस ने बोला है कि मैं पूर्ण तरीके से आप पे भरोसा करता हूं। But now it seems something has happened that he is so full of fear that there's going to be huge fighting once again. लेकिन यहाँ पे देखिए ऐसा कुछ दिखाई देता है, पड़ता है कि पौलुस किसी बात को लेकर बड़ा भयभीत है और वो सोच रहा है कि बड़ी झगड़ा जो है उनके बीच में हो सकती है। But friends, I think there is some good news here. लेकिन दोस्तों, मैं विश्वास करता हूँ यहाँ पे कुछ बड़ी शुभ संदेश है। I think that ultimately the Corinthians were positive and they agreed to raise money. And so we read in Romans 15:26 that the Macedonians and the people of Achaia have given money. So I have a feeling things became better afterwards. मैं विश्वास करता हूं कि पौलुस के साथ जो रिश्ता है वो इनका कुरिन्थ की कलीसिया का सुधार हुआ है उस रिश्ते में, और सकारात्मक तरीके से पौलुस की बातों को कलीसिया ने ली है। इसलिए हम देख सकते हैं रोमियो की पत्री में इस तरीके से लिखा हुआ है कि अकाया के प्रांत के लोगों ने और मकदूनिया के प्रांत के लोगों ने जो है मदद के लिए धन को इकट्ठा किया है, और मैं विश्वास करता हूँ अपनी भावनाओं में कि कुछ बदलाहट जरूर आई है, कुछ अच्छी बदलाहट, सकारात्मक बदलाहट जरूर आई है। So finally, friends, in 2 Corinthians, we are reminded that Christian life must be shaped by the cross and the resurrection. और आखिरी में आप देखिए यहाँ पे दूसरी करिन्थियों हमें इस बात को कुरिन्थी जो है हमें इस बात को याद दिलाती है कि मसीह जीवन क्रूस से और पुनरुत्थान से आकार पानी चाहिए। We have to learn from Jesus and we have to learn from Paul. हमें यीशु मसीह से कई सारी बातों को सीखना चाहिए और पौलुस से काफी सारी बातों को सीखना चाहिए। And we realize there is so much of rich variety and meaning in many, many of those passages. Now, this is the way we understand the letter better rather than just using a few verses from here and there.
अब हम इस पत्री में से काफी सारी धनी बातों को, विभिन्न प्रकार की बातों को हम समझ सकते हैं, और ये वो तरीका होना चाहिए जहां पे हमें इस्तेमाल करते हुए कोरिंथ की पत्री को समझना चाहिए। ये नहीं कि हम यहाँ वहां से कुछ गद्यांश को उठा रहे हैं, आयतों को उठा रहे हैं और उन आयतों को समझते हुए कोरिंथ की पत्री को समझने की कोशिश कर रहे हैं। Thank you very much. Now we have about 10 minutes and I would like, if you have any specific questions, you are welcome to write in the chat and I can read it, or that will be good so that many people can get a chance to ask a question. Hopefully we can answer some of them in the next 10 minutes. मैं आप लोगों को धन्यवाद देना चाहता हूं। अब हमारे पास कुछ 10 मिनट बच गए हैं। मैं चाहता हूं कि अगर आपके पास कोई सवाल है तो आप उन सवालों को जो है अपने चैट बॉक्स में लिख दीजिए। मैं उन सवालों को पढ़ूंगा और कोशिश करूंगा कि आपको जवाब दूं, और इस तरीके से हम बहुत सारे सवालों का जवाब दे पाएंगे। You're welcome to go ahead. If you can write in the chat box a simple question you may have, that will be good, especially connected to what we are studying today. And we will try to answer those questions. अगर आपके पास कोई साधारण सवाल है जो इन बातों को आज हमने सीखा है उन बातों से संबंधित, आप उन बातों को, उन सवालों को यहाँ पे चैट बॉक्स पे लिख सकते हैं और हम उन सवालों का जवाब देंगे। पास्टर, the chat box is not working. I have a question regarding chapter 14 verse 14, the second part. Chapter 14, verse 14. 13, you mean? So 12 verse 14. Yeah. The second part. Yeah, now I'm ready to visit you for the third time. And I will not be a burden. Is that the one you're talking about? No, क्योंकि बच्चों को माता पिता के लिए धन. Yes, yes. Very good, very good. Very good. Excellent question. Now, one of the things that you need to realize that the problem between Paul and the Corinthians is that Paul does not take financial support from the Corinthians. And that becomes an issue and a problem for Paul. Yes, please translate, Titus. इस बात को मुझे और आपको समझना चाहिए कि एक जो मामला, एक पर जो परेशानी कुरिंथ की कलीसिया के बीच में और पौलुस के बीच में है, वो ये है कि पौलुस कुरिंथ की कलीसिया से या फिर विश्वासियों से जो है पैसे को इकट्ठा नहीं करता है, अपने लिए पैसा नहीं लेता है। In chapter 11, verse 7 onwards, 7 to 11, he will say, when I was with you, I did not take money from you, but Macedonia, they gave me money. So Paul does not want to take financial support from them. देखिए, 11 अध्याय के 7 आयत से जो है हम ऐसे लिखे हुए पाते हैं कि पौलुस कहते हैं कि मैं आपसे पैसा नहीं लेता हूं, मकदोनिया के लोग जो है, भाई लोग जो है आपसे धन को इकट्ठा करवाते हैं। इस तरीके से आर्थिक बातों को लेकर जो है हम कुछ मामलों को यहां पे देख सकते हैं। So in chapter 12 verse 14 onwards he say, so when I come again I am not coming to take your money. Why? Because now thinking very much Eastern parents, that parents will sacrifice for the children. Children don't need to take care of parents financially. Very often that is what happens. और यहाँ पे देखिए, फिर से उसी बात को बताने की कोशिश कर रहा है। 14 आयत में वो कहता है, एक पूर्वी माता पिता के दिमाग से, नजरिए से वो सोच रहा है, वो कह रहा है कि क्योंकि बच्चों को माता पिता के लिए धन बटोरना नहीं चाहिए, यानी कि माता पिता बलिदान पूर्वक जो है बच्चों के लिए काम करते हैं, बटोरते हैं, इस तरीके से वो सोचने की कोशिश कर रहा है। That is the main point being made. Now, whether today children should take care of parents, that's a different matter altogether. But here Paul is saying, I will not be a financial burden to you.
और यहाँ पे मुख्य बिंदु यही है जो पौलुस बताने की कोशिश कर रहे हैं। Excuse me, sir. Up to now, the chat box is disabled. That's what they can't post their questions. Just now enabled. Can you please? Yeah. So anybody wants to write a question, please go ahead, write a question. There is one question on the chat box about when you go into full-time ministry nowadays. Is it right? और एक प्रश्न इस तरीके से है कि काफी सारे लोग full-time ministry में जा रहे हैं कि क्या वो सही है? It's nothing right and nothing wrong about it. इसमें कुछ सही या गलत नहीं है. See, it is perfectly all right. I also entered into ministry in the so-called full-time ministry. और ये बिल्कुल ठीक है. आपको ये बात समझने के लिए इस बात को मैं बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि मैं भी जब मिनिस्ट्री में सेवकाई में प्रवेश किया तो उसी तरीके से जैसे कहते हैं लोग कि full-time ministry है उसी तरीके के मिनिस्ट्री में सेवकाई में मैं प्रवेश किया. But I want you to realize that Apostle Paul spent a lot of his time doing what we may call secular work, doing a business, working with leather. If you look at the only verse where it mentions that, it's in Acts 18 verse 3. It says they were skenopoioi. That means they were working with leather. So Paul was working, making something, selling it for his living. आप देख सकते हैं कि पौलुस जो है आज के भाषा में अगर कहा जाए तो व्यापार का कार्य कर रहा है. वो चमड़े के धंधे में है. 18 अध्याय प्रेरितों के काम 18 अध्याय तीसरे आयत में उस बात को हम देख सकते हैं बताया गया है. और इस तरीके से पौलुस अपने आप का मदद करने की कोशिश कर रहा है सेवकाई के साथ साथ. तो इन माई व्यू वी हैव डेवलप्ड अ ट्रेडिशन about full-time ministry, but let me tell you, there are many people who go into mission field and they are able to share the gospel and also work. Sometimes they will start maybe a tuition center, or they will start a medical center, or they will be a doctor or a dentist. Some of the great missionaries who went many years ago to Nepal, there was an American dentist. That is the only way you could go there. So, through different ways, we have to share the gospel. तो मैं इस बात को भी बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि ऐसी सेवकाई में प्रवेश करने जो फुल टाइम मिनिस्ट्री का जो सिलसिला है ये हमारी अपनी एक परंपरा है. लेकिन इस बात को हमें समझना चाहिए कि कई सारे लोग जो है ऐसे सेवकाई के स्थलों पे गए हैं और वहां पे उन्होंने सेवकाई के साथ साथ जो है कार्यों को किया है. ट्यूशन सेंटर को चलाया है, मेडिकल सेंटर को चलाया है, कुछ लोग डॉक्टर बने हैं, कुछ लोग दांतों के डॉक्टर बने हैं. और हम जानते हैं कि नेपाल में कुछ साल पहले जो बहुत ही प्रसिद्ध सेवकाई करने वाले लोग गए थे वो दांतों के डॉक्टर थे. और इस तरीके से हम सेवकाई के साथ साथ कार्य को कर सकते हैं. आई थिंक मिनिस्टर्स कैन वर्क, मे बी इन सम केसेस शुड वर्क, बिकॉज एस्पेशली व्हेन यू गो टू अ न्यू प्लेस, इफ यू गो एज अ मिशनरी, दे डोंट नो हु यू आर, दे डोंट वांट अ मिशनरी. यू मे गो एज अ टीचर, यू मे बी एक्सेप्टेबल. सो वेरी ऑफन लॉट ऑफ पीपल हैव डन दैट. मैं विश्वास करता हूं कि एक सेवक जो है सेवकाई के साथ साथ कार्य कर सकता है और कई ऐसे संदर्भों में उसको कार्य करना भी चाहिए. इस तरीके से मैं विश्वास करता हूं. Then there is a question about in 2 Corinthians 11:8, Paul says, I robbed other churches. What does that mean? That is what we call in language, we use the word hyperbole. When we exaggerate, it looked as if he was from poor churches taking money. It's like robbing them. That's what it means. 11वें अध्याय के 8 आयत से एक प्रश्न इस तरीके से आया है कि वहां पे बताया गया है कि मैं अन्य कलीसियाओं को लूटा. और यहाँ पे आपको इस बात को समझना है कि भाषा में और व्याकरण में जो है हम इस तरीके के एक पदार्थ को इस्तेमाल करते हैं जिसका नाम है बड़ा चौड़ा के कहना और इंग्लिश में कहते हैं हाइपरबोलि. इसका मतलब यह है कि गरीब कलीसियाओं से जब वो इकट्ठा कर रहे थे धन वो कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा था कि वो लूट रहे हैं ऐसे गरीब कलीसियाओं में से जब वो इकट्ठा कर रहे थे. और ये एक बड़ा चढ़ावे के इस्तेमाल है, ये व्याकरण का इस्तेमाल है. Somebody has asked that same question again about children taking care of parents. Of course, children should take care of parents. That is a different matter. Paul, in that passage, is using the analogy. The analogy that just like parents take care of children, I will take care of you. I will not put financial burden on you. That is the point. It is not about whether biological parents and biological children. That is not the issue here.
और किसी और ने फिर से उसी सवाल को पूछा है कि क्या बच्चे अपने माता पिता का माता पिता को संभाल सकते हैं या नहीं। मैं कहूंगा ऐसे संभाल सकते हैं। यहाँ पे पौलुस जो है दृष्टांत का इस्तेमाल कर रहा है और इस दृष्टांत के द्वारा वो इस बात को समझाने की कोशिश कर रहा है कि माता पिता के रूप में मैं आपके लिए हूँ, इस वजह से मैं आपको संभालूंगा, आपके ऊपर आर्थिक जोर को या दबाव को नहीं डालना चाहता हूँ। और यहाँ पे जो बात है वो ये नहीं है कि क्या बच्चे अपने माता पिता का संभाल सकते हैं या नहीं, यहाँ पे इस तरीके की बातों को पौलुस समझाने की कोशिश कर रहा है। As a question, what about head covering in 2 Corinthians? Well, there is nothing mentioned about head covering in 2 Corinthians. I know that is there in chapter 11 of 1 Corinthians. So let's keep that aside. It will take us away and our time is almost up. So maybe another couple of minutes. I am looking at a couple of other things. एक सवाल सर के ढकने के बारे में है, लेकिन क्योंकि ये दूसरे कुरिन्थियों की पत्री में नहीं पाई जाती है और पहली कुरिन्थियों की पत्री में पाई जाती है, इसलिए हम उस प्रश्न को नहीं लेंगे ताकि हम दूसरी कुरिन्थियों में ही बनी रहे। Question is, can the servant of God defend himself for accusations? I think yes, but it may be better that we have processes clearly available so that we don't have to personally defend ourselves. There is a system of accountability. किसी ने इस तरीके से प्रश्न पूछा है कि क्या एक परमेश्वर का दास अपने आप को ऐसे आरोपों से जो गलत है उसमें से बचा सकता है, बचाव कर सकता है, इतना है, अपने आप का हिफाजत कर सकता है। मैं कहूंगा कि आप ऐसे अपने आप को बचाने का जो है कार्य को अपने आप ना करें। कुछ ऐसे प्रक्रिया, कुछ ऐसे तौर तरीके जो आपके लिए उपलब्ध कराई गई है, उन प्रक्रियाओं का जो है आप मदद ले और उन प्रक्रियाओं के द्वारा जो है आप अपने आप का हिफाजत करने की कोशिश करें। Question, the same question, can we do secular job and pastoring? I personally don't believe there is anything called secular and sacred because all of us are called by God to do the work we are doing. और किसी ने इस तरीके से प्रश्न पूछा है कि क्या हम सेक्युलर जॉब कर सकते हैं और साथ साथ पासवानी की सेवकाई कर सकते हैं। मैं विश्वास करता हूं कि कोई ऐसी बात नहीं है जिसको हम कह सकते हैं कि ये सेक्युलर है और ये आत्मिक है। इन दोनों में किसी तरीके का फर्क हमें नहीं बनाना चाहिए, भेदभाव हमें नहीं करना चाहिए, क्योंकि परमेश्वर ने ही हमें हर एक बात के लिए जो हम कर रहे हैं हमें बुलाया है। I'm part of the Assemblies of God denomination, and I know that in America, for many, many small churches, which are the majority, hundreds of pastors are also working at some other job and pastoring because they have small churches. They cannot survive just by what the church is able to give them. So many of them, hundreds of them, are also doing two callings or two vocations. और इस बात को भी मैं बताना चाहता हूँ क्योंकि मैं एजी असेंबलीज ऑफ गॉड का संस्थान का एक सदस्य हूँ। हम देख सकते हैं अमेरिका में जहाँ पे बहुत सारे छोटे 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 आराधनालय पाए जाते हैं या समूह पाए जाते हैं, वहाँ के पासवान जो है वे अपने सेवकाई के साथ साथ एक और पेशा को करते हैं और इसको हम कहते हैं कि वो दो बुलाहट को या फिर दो किस्म के पेशा को कर रहे हैं। That's what Paul did. He said in 1 Thessalonians 2:9 that night and day he was working. So if he's working night and day, when is he doing ministry as we call it? और इसी बात को हम देख सकते हैं पौलुस भी करता है। वो कहता है कि मैं रात और दिन मेहनत कर रहा हूँ, और अगर वो रात और दिन मेहनत कर रहा है तो वो सेवकाई कब कर रहा है? So keep this in mind. This is our tradition, and I'm not saying that it is wrong to be in so-called full-time ministry. Something that we should tell people that is the only biblical way of doing ministry. और मैं ये नहीं कह रहा कि हम अगर ऐसा नहीं कर रहे हैं, अगर हम फुल टाइम किस्म की सेवकाई को कर रहे हैं तो वो गलत है या फिर ऐसा हमें नहीं करना चाहिए। मैं ये कह रहा हूँ कि हमें ऐसा नहीं कहना चाहिए कि यही एक तरीका है परमेश्वर की सेवकाई करने का। There's a question about thorn in the flesh. Thorn in the flesh, nobody knows what that is. So let us not assume it is a physical weakness. And a question is, does God allow illness in a believer to glorify God through it? I don't believe God allows anything like that. But part of living in this world, we go through all these things, including sickness. It's part of this broken world we live in. Christians or non-Christians, we all go through suffering, we all have accidents, we all get COVID, we all get cancer.
किसी ने इस बात को पूछा है कि शारीरिक जो कांटे के बारे में पॉलुस बोलता है वो क्या है, हमें नहीं पता है, इसलिए हम उसको शारीरिक कमजोरी के रूप में ही समझेंगे, उससे आगे हम उसका व्याख्या नहीं करेंगे। और किसी ने पूछा है कि क्या परमेश्वर अपनी महिमा करने के लिए विश्वासियों के जीवन में बीमारी को भेज सकता है, तो मैं कहूंगा कि ऐसे परमेश्वर किसी चीज की अनुमति नहीं करता है, लेकिन इस जीवन में क्योंकि हम इस दुनिया में जी रहे हैं, इसलिए इस जीवन के एक हिस्से के रूप में, एक भाग के रूप में हम देखते हैं ऐसी परेशानियां हमारे जीवन में आ सकती है। हम सबको कोविड हो सकता है, कैंसर हो सकता है, दुर्घटनाएं हमारे साथ हो सकती है, ये एक मसीह व्यक्ति और अविश्वासी दोनों के साथ हो सकता है, और ये सिर्फ इसलिए है क्योंकि हम इस जीवन में, इस दुनिया में जी रहे हैं। I know somebody else has still asked the question, अगर एक सेवक सेवकाई के साथ कुछ काम करता है तो कितना समय प्रार्थना करेगा? Let me tell you, there are people who do both things very well. Paul, that's what I'm telling you. Look at the life of Paul. He worked a lot of his time doing physical and also was able to do the ministry. So if Paul can do it, maybe some others can also can do it. से किसी ने इसी बात को पूछा है हिंदी में कि क्या सेवकाई के साथ साथ हम काम कर सकते हैं। देखिए वही बात मैं आपको बार बार समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। पौलुस के जीवन को देखें, कुछ लोग ऐसे हैं जो ऐसे बातों को, दोनों बातों को जो है, दोनों पेशा को जो है कर लेते हैं, प्रार्थना को भी कर लेते हैं, कार्य को भी कर लेते हैं। पौलुस उनमें में से एक व्यक्ति है, वो सेवकाई के साथ साथ कार्य को भी कर रहा है। There may be some people God called them and their work is enough to keep them involved in church related work, then they don't have time and maybe there is no need to then go and do any other work. और ऐसे भी हो सकता है कि कुछ लोगों को प्रभु ने ऐसी बुलाहट दी है कि उनका कलीसिया से संबंधित जो बातें हैं या फिर जो ऐसे कार्य हैं वही उन्हें बहुत ही व्यस्त रखती है, बहुत ही जो है व्यस्त रखने के कारण उनके पास और कोई काम करने का समय नहीं है, और ऐसे लोगों को जरूरत नहीं है किसी और काम को करने का। Somebody wants me to talk about accountability and false prophets. Yes, there's a great need in the church and in our own life for personal accountability and also open accountability with in an organization. May God help us to be accountable. और किसी ने इस तरीके से मांग रखी है मुझसे कि मैं लेखा लेने के विषय में जो है बात करूं और किस तरीके से झूठे भविष्यवक्ता है उनके बारे में बात करूं। इस बात को मैं आपको समझाना चाहता हूं कि ऐसे हमारे जीवन में बहुत ही बड़ी जरूरत है कि हम अपने व्यक्तिगत जीवन में जो है किसी के साथ लेखा रखे, प्रभु के सामने अपने जीवन का एक लेखा दे पाए और इस तरीके का एक जीवन हम बिता पाए। I want to say this to everybody here, man or woman, very important that you and I have at least one person in our life with whom we can openly talk about and share everything, and they can ask us anything, then maybe we can be safe. हर एक पुरुष और स्त्री दोनों व्यक्तियों से लोगों को मैं आपको ये बात बताना चाह रहा हूँ कि हम सबके जीवन में कोई ना कोई ऐसा व्यक्ति जरूर होना चाहिए जिसके साथ हम अपनी हर एक बात को बता सकते हैं, हर एक चीज को उसके सामने रख सकते हैं, और उस व्यक्ति के पास ये अधिकार होना चाहिए कि हमसे किसी भी तरीके का वो सवाल कर सकता है, और अगर ऐसा व्यक्ति हमारे पास है तो हम बड़े सुरक्षित रहेंगे। I have a friend of mine who is not a full-time pastor, is a businessman, who is a deeply spiritual man, and he is the one I'm accountable to. Actually, I have two friends like that. मेरे एक दोस्त हैं, मेरे सच बताऊं तो मेरे दो दोस्त हैं, उनमें से एक बहुत ही अच्छा व्यापारी है और वो जो है बहुत ही अच्छा आत्मिक व्यक्ति है, और उन दोनों दोस्तों पे मैं जो है इस तरीके से विश्वास करता हूं और उनको अपनी हर बात पे भरोसा करता हूं। What is this third heaven question? तीसरे स्वर्ग के बारे में जो प्रश्न है वो क्या? The Jewish people, they understood just as you read in Genesis 1, first heaven is the sky, and then the second heaven is above the sky, and this is their way of thinking. Third heaven is highest heaven where God is. That's what Paul is using the language of his time. इस बात को आपको और मुझे समझना चाहिए कि ये यहूदी व्यक्ति जो है इस तरीके से सोचता है कि जो पहला स्वर्ग है वो आकाश है, बादल है, और आकाश और बादल से ऊपर जो हम
हम जगह को देखते हैं, उस जगह को यहूदी लोग जो है दूसरा स्वर्ग मानते हैं, और जो उससे भी ऊपर है, यानी कि जिस जगह पे वो कहते हैं कि परमेश्वर विराज रहा है, उस जगह को वो तीसरा स्वर्ग मानते हैं। और इसका मतलब यह है कि पौलुस जो है अपने जमाने के भाषा को इस्तेमाल कर रहा है। Friends, it has been a delight to be with you. May the Lord bless you. Thank you, Pastor Jomon, for the privilege. दोस्तों, ये मेरे जीवन का एक बहुत बड़ा सौभाग्य रहा है कि मैं आपके साथ बन पाया, आ पाया, और धन्यवाद देना चाहता हूँ परमेश्वर के दास जोमन जी का भी, जिन्होंने मुझे ये सौभाग्य दिया। And thank you, Titus. You did a fantastic job as an interpreter. Thank you so much, sir. और Titus के लिए हम धन्यवाद देते हैं, जिन्होंने बहुत जबरदस्त काम ट्रांसलेशन का किया। Thank you. Amen. May the Lord be with us. Go ahead, Jomon. You can close in prayer, whatever. Thank you, sir. Thank you, sir, for the nice explanation. Before intercessory prayer, I would like to Pastor Jomon Matthew to come and say a few words. Pastor Jomon Matthew. Thank you, sir. My sir, he was my professor in 95-97 when I was studying in SABC. Still, I remember what he taught me from the book of Thessalonians as well as the Pauline epistles. I could even recollect my SABC experience this evening time. Last time he came, he taught from the Mark, but this time, and his heart is a Pauline epistle. He was wonderful teacher in SABC. Still, I am remembering that. Thank you very much for well presented 2 Corinthians, one of the hard books, but you made it simple to us. Thank you for answering all the questions. Really, highly appreciated. I know that you are so busy. SABC is doing all the online programs in the midst of all the busy schedules and other responsibilities. You took the time to come to our platform to be shared from the Word of God, especially teaching Book of Corinthians. So we could understood very well. One more time, on behalf of all our people, those who came in this platform to be learned the word of God, I express thanks and gratitude towards you, sir. And we will be praying for SABC ministry as well as to you and your family. God bless you. Over to Amen. Thank you, Pastor. God bless you. Now I request Sister Nisi to come forward and do the intercessory prayer. Pastor Nisi is not available. I'll do it. Okay, please. No. Okay. Shall we pray for some matters? We'll pray for the fruitfulness of believers. We'll pray that believers should be fruitful in every aspect of their life, and to keep growing in his knowledge and love him as we ought to do so. And everyone should abide in Jesus and the true vine, abound in godly virtues. Let's cleanse our lives. There are so many issues of unholiness. We'll come to the Lord and we'll make us holy and will be fruitful in him. Let's pray. Close our eyes. నన్ను మమ్మల్ని మిక్కిగా ప్రేమించిన ప్రియ పర్లోక తండ్రి, మీ ఘనమైన నామానికి వేలాది వందనాలు. మరొకసారి పాదాలు ఎద్దుకు మమ్మల్ని అందరినీ తీసుకొని వచ్చిన ప్రేమ కొరకే వేలాది వందనాలు.